सो फॉर ड्राई भिंडी और सिंपल भिंडी और कुरकुरी भिंडी बनाने के लिए हमने यहाँ पे ली है लेडी फिंगर, ओकरा और भिंडी, वट एवर यू वॉन्ट टू से यू कैन। सो यहाँ पे हमने ये ओकरा जो है वो हमने ऐसे गोल गोल काटी हुई है। देन हमने यहाँ पर लिया है जिंजर, ये थोड़ा सा जिंजर लिया है। ग्रीन चिली ली है जिसको हमने काट लिया है और थोड़ी सी स्लिट ग्रीन चिली ली है। ये टोटली ऑप्शनल है ग्रीन चिली। एक्चुअली ये कम तीखी है इसलिए हमने यहाँ पे थोड़ी ज्यादा ले रखी है। और यहाँ पे हमने आधा प्याज लिया है, उसे भी बारीक चॉप कर लिया है। काफी बड़ा सा प्याज था, हमने आधा लिया है। आप चाहें तो कम भी कर सकते हैं प्याज, इट्स टोटली अप टू यू। अब हम देख लेते हैं कि हमें मसालों में क्या क्या चाहिए। तो हमें इस भिंडी को बनाने के लिए चाहिए होगा नमक एज पर रिक्वायरमेंट। देन हमने यहाँ पर ली हुई है चिली, रेड चिली पाउडर, देन टर्मरिक पाउडर, देन ड्राई मैंगो पाउडर, ये सूखा अमचूर है। देन इसके बाद हम थोड़ा सा कोरिएंडर पाउडर यहाँ यूज करेंगे। और हमने यहाँ पे यूज किया हुआ है क्यूमिन सीड्स, जीरा, और हमने यहाँ पे लिया हुआ है मस्टर्ड सीड। तो ये इतनी चीजें हमें चाहिए होंगी। देन अब हम देख लेते हैं कि हमें बनाना कैसे है इसे। तो ये हमने इसमें 1 टेबल स्पून के अप्रोक्स ऑयल डाल दिया। बहुत ज्यादा हम ऑयल यूज नहीं करेंगे इसमें। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा क्यूमिन सीड्स और थोड़ा सा ही राई, मस्टर्ड सीड। इसको ठीक से क्रैकल होने देंगे और जैसे ही इसकी आवाज आने लगेगी हम इसमें डाल देंगे अपनी अनियन, टॉस कर देंगे, इसको अच्छे से मिला देंगे अनियन को इसके साथ। गैस लो टू मीडियम है। देन हम इसके बाद इसमें नमक डाल देंगे, जितना भी हमें नमक चाहिए होगा उतना हम अभी डाल लेते हैं, क्योंकि इससे क्या होता है कि कुकिंग प्रोसेस भी फास्ट हो जाती है और ये एक साथ भी पक जाता है नमक के साथ कोई भी चीजें। तो हमने यहाँ पर नमक डाल दिया है और अब हम इसे पकने देंगे। अब ये स्लाइटली हमारी जो प्याज है वो पक चुकी है। तो अब हम इसमें डाल देंगे ये स्लिट की हुई ग्रीन चिली और जो हमने काट के लिए रखी थी वो वाली ग्रीन चिली कर देंगे इसको। तो इसके बाद हम इसमें डाल देंगे टर्मरिक। तो हम 1/4 टीस्पून ही टर्मरिक डालेंगे इसमें। देखिए, चला देंगे इसको। इसके बाद हम इसमें आधा टेबल स्पून के लगभग बस थोड़ा सा ये पाउडर डाल देंगे, कोरिएंडर पाउडर। आप चाहें तो लास्ट में इसमें गरम मसाला भी डाल सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे रेड चिली पाउडर। ये बड़ा ध्यान से डालिए क्योंकि हमें सूखा ही इसमें डाल रहे हैं हम, तो आप ये ध्यान से डालिए। और इसको डालते ही हमें भिंडी डाल देनी है। मिक्स कर देंगे इसे और इसे हमें बिल्कुल भी ढकना नहीं है। भिंडी को अगर आपको कुरकुरा और पूरा खिला खिला बनाना है, इसमें तार ना आए, तो उसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट थिंग है कि आपको इसे ढकना नहीं है। विदाउट लिड ही हमें इसे पकाना है। अब हम इसे स्लो कर देंगे और हम स्लो पे ही इसको पकाएंगे। तो ये हमारी भिंडी हमने चलाते हुए इसे पका लिया है कम से कम 5 से 7 मिनट। तो ये इस तरीके से होगी। और अब हम लास्ट में इसमें डाल देंगे जिंजर। तो इससे जो है जिंजर का बहुत अच्छा टेस्ट बरकरार रहेगा इसमें। तो जिंजर हम इसलिए बाद में डाल रहे हैं। आप चाहें तो आप इसके जब आप ये डाल लेंगे अनियन, तभी आप जिंजर भी डाल सकते हैं अगर आपको इसका टेस्ट इतना ज्यादा अच्छा नहीं पसंद है। और सबसे एंड में अब हमारा जो बचा है वो है अमचूर पाउडर और ड्राई मैंगो पाउडर। तो ½ टेबल स्पून के अप्रोक्स हम इसमें ये मिला देंगे। इसको पहले मत मिलाइए, अदरवाइज ये भिंडी पकने में बहुत टाइम भी लग सकता है और फिर इसको लास्ट में ही मिलाना चाहिए। ये हम लास्ट में मिला के ये बहुत अच्छे से मिला देंगे और अब हम इसको सर्व कर सकते हैं। अब हम इस भिंडी को सर्व कर लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत ही अच्छी स्मेल आ रही है और गैस को कर देंगे हम बंद।
तो ये हमारी ड्राई भिंडी बनके बिल्कुल तैयार है। आप भी इसी तरीके से अपने घर में एक बार भिंडी जरूर बना के देखिए। ये दाल चावल के साथ बहुत अच्छी डिश है और ये एज अ साइड डिश भी बहुत अच्छी लगती है। अब आप इसको पास से देखिए, ये बहुत ही खिली खिली भिंडी बनी है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि ये तार इसमें से निकल रहे हो या कुछ भी। तो इस तरीके से आप अपने घर में भिंडी जरूर बनाइए, खाइए और अपने जो एक्सपीरियंस है वो हमारे साथ जरूर शेयर कीजिए। लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को और स्टे विद अस। तो मिलते हैं फिर से किसी नए वीडियो में। टिल देन हैप्पी एंड हेल्दी कुकिंग। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। टेक केयर। बाय बाय।